दोस्तों इस बंदे का दोस्त कहा है, अगर केले के मदद से एक फूल बना देगा तो मैं तुमको एक गाड़ी दूंगा। गाड़ी का नाम सुनते ही लड़का फूल बनाने लगता है। दोस्तों आपको क्या लगता है ये बंदा फूल बना पाएगा? ये देखने से पहले अगर आप मेरे वीडियो को इंडिया से देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल का कर देना। वही अगर आप हमारा वीडियो अदर्स कंट्री से देख रहे हैं तो उस कंट्री का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। देखिए दोस्तों ये कितना विचित्र तरीके से फूल बनाकर तैयार कर देता है और इस बंदे के कलाकार देख कर इसका दोस्त इनको सरप्राइज दे देता है।